दोस्तों नमस्कार, थोड़ा मेडिकल गुरु में एक बार आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं गिलेंटस सिरप के बारे में। गिलेंटस सिरप है क्या? तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बात करने से पहले एक मेरा आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आपने मेरे चैनल होड़ा मेडिकल गुरु को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लें और राइट साइड में बेल आइकॉन का घंटा भी दबा लें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो भी बने वो वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। दोस्तों गिलेंटस बीएम सिरप के बारे में बात करते हैं, गिलेंटस एलएस के बारे में बात करते हैं और गिलेंटस प्लेन। दोस्तों ये तीनों दवाई सेम है लेकिन तीनों का कॉम्पोजिशन अलग अलग है। अब तीनों किन किन बीमारियों से ग्रसित होने पर ये दवाई हमें हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है उसके बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। दोस्तों आइए बारी बारी से हम चेक करते हैं। सबसे पहले आइए हम फोकस करते हैं गिलेंटस सिरप पे, जो कि गिलेंटस सिरप के बारे में डिटेल बताते हैं। दोस्तों ये गिलेंटस सिरप एक बहुत ही बड़ी कंपनी है। सबसे पहले गिलेंटस सिरप प्लेन के बारे में बात करते हैं। दोस्तों इसकी कंपनी की जहाँ तक की बात करें तो ये एसटीपी फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की ये दवाई है। लेबोरेटरीज गिरिफॉन प्राइवेट लिमिटेड, और ये बहुत ही बड़ी कंपनी है जो कि मुंबई की कंपनी है। और गिलेंटस के बारे में डिटेल हम लोग बात करते हैं। यह जो दवाई है वो एंटी एलर्जिक और नॉन नारकोटिक कॉफ सस्पेरेट, मतलब ये उन अवस्था के लिए है कि जिनका अवस्था बुढ़ापा हो गया हो और खांसी काफ़ी लंबे टाइम से हो और खांसी ठीक नहीं हो रहा है तो उस दरमियान में गिलेंटस आप डॉक्टर की सलाह लेकर के आप ले सकते हैं। इसके कंपोजिशन की बात करें तो देखिए मैं टॉप ऑन स्क्रीन पे दिखाता हूँ। डेक्स्ट्रोमेटाफोन हाइड्रोब्रोमाइड क्लोरोक्विन मिलालेट है, मतलब अगर अमोनियम क्लोराइड भी इसमें भी मिला हुआ है। दोस्तों अगर गिलेंटस आपको डॉक्टर लिखा है या एंटी एलर्जिक, आपको हल्की सी सर्दी भी है खांसी भी है तो उस दरमियान में आप गिलेंटस प्लेन का प्रयोग कर सकते हैं डॉक्टर को सलाह लेकर के, जिसकी जो कि मार्केट में 100 ml में अवेलेबल है। किसी भी मेडिकल स्टोर पे बड़े आसानी से आपको मिल जाएगा। दोस्तों इसकी कीमत की जहाँ तक की बात करें तो आइए मैं बात करता हूँ इसकी कीमत की। जहाँ तक बात करें तो 86 रुपये 63 पैसे, मतलब 87 रुपये के आसपास में किसी भी मेडिकल स्टोर पे बड़े आसानी से ये मिल जाएगा, जो कि एंटी एलर्जिक और कफ सिरप, कफ के लिए बहुत ही बेहतरीन दवाई है। और गिलेंटस फेमस नाम से बहुत सारे डॉक्टर जो फिजिशियन हैं वो लिखते भी हैं इसको। मतलब 5 साल से बच्चा से लेकर के 100 साल के बच्चे, 100 साल के बूढ़े तक भी इसको प्रयोग कर सकते हैं, एंटी एलर्जिक कफ सिरप। आइए दूसरी हम बारी से बात करते हैं। ये 100 ml में अवेलेबल है। और सबसे बड़ी बात है कि इसकी कंपोजिशन की, तो इसकी कंपोजिशन की जहाँ तक हम बात करें तो देखिए मैं टॉप ऑन स्क्रीन पे आपको दिखाता हूँ। डेक्स्ट्रोमेटाफोन 5 mg है, क्लोरोफेनामिन 2.5 mg है और गाइफेनासिन 50 mg है और एमोनियम क्लोराइड 60 mg है। मतलब कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा संख्या में ये इसके मतलब कॉम्पोजिशन थे। इसकी जहाँ तक डोज़ की बात करें तो डोज़ के लिए आप इस दवाई को प्रयोग करने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। यही सेम दवाई है गिलेंटस बीएम, इसकी कंपोजिशन सिर्फ अलग अलग है। टेरबुटालिन सल्फेट एंड ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड। मतलब यदि आपको खांसी में मतलब हल्का फुल्का आपको ऐसा लग रहा है कि हफनी हो रहा हो या आप हाँफ रहे हो तो आप उस दरमियान में गिलेंटस बीएम प्रयोग कर सकते हैं। दोनों का नाम सेम है लेकिन ये ब्रोंकैंटलर है। मतलब बेसिकली यदि आप में दम्मा खांसी, पुरानी खांसी, सूखा खांसी हो तो उस दरमियान में आप डॉक्टर से दवा लेकर के, डॉक्टर से सलाह लेकर के आप गिलेंटस बीएम का प्रयोग कर सकते हैं। इसकी कंपोजिशन की बात करें तो ये वर्डिस फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड है, उससे बिल्कुल अलग ये है। और ये भी मतलब सेम है लेकिन कंपोजिशन इसके अलग अलग है। इसकी कीमत की जहाँ तक की बात करें तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। इसका 72 रुपीज़ 84 पैसे है। तीसरी दवाई है गिलेंटस एलएस। ये तीनों सेम दवाई है, गिलेंटस बीएम एंड गिलेंटस प्लेन एंड गिलेंटस एलएस। गिलेंटस एलएस 60 ml में भी मार्केट में अवेलेबल है। इसकी जहाँ तक कॉम्पोजिशन की बात करें तो लिवोसेल्बुटामोल सल्फेट और एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड एंड गायोफ्रेंसिस सिरप है। एलएस इसमें दिया हुआ है कि एलएस का मतलब ये होता है कि लिवोसेल्बुटामोल सल्फेट इसमें कंपोजिशन मुक्त है, मतलब साथ में दिया हुआ है एम्ब्रोक्सिल। यदि आपको खांसी है, पुरानी खांसी है, काफ़ी लॉन्ग टाइम से खांसी जा नहीं रहे हो और डॉक्टर आपको कंटिन्यू आपको सलाह किया है कि खांसी की दवाई आपको प्रयोग करना है तो उस दरमियान में आप गिलेंटस एलएस का प्रयोग कर सकते हैं। आप गिलेंटस किसी भी मेडिकल स्टोर पे बड़े आसानी से आपको मिल जाएगा। तो ये थे तीनों अलग अलग गिलेंटस एलएस, जिसमें लिवोसेल्बुटामोल सल्फेट मिला हुआ है, गिलेंटस बीएम जिसमें ब्रोमैक्सिन हाइड्रोक्लोराइड मिला हुआ है और गिलेंटस प्लेन
जिसमें अमोनियम क्लोराइड मिला हुआ है। तीनों दवाई का नाम सेम है, लेकिन तीनों का अलग अलग प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों, एक सबसे बड़ी बात यह भी आप जान लें कि यदि आपको ये गिलेंटस तीनों में से कोई भी दवाई को यदि आपको प्रयोग करना है, तो प्रयोग करने से पहले आप अपने नज़दीकी फिजिशियन डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। और सबसे बड़ी बात कि इसको प्रयोग करने से क्या क्या नुकसान की जहाँ तक बात करें तो बेसिकली तौर पे इसका नुकसान नहीं हो सकता। यदि आप इसका डोज ओवर लेंगे तो आपको हल्का सा नशा हो सकता है, जिसमें इसमें अमोनियम क्लोराइड है और हल्का सा नशा आपको आ सकता है। इसलिए आप डॉक्टर से बिना सलाह लिए यदि इस दवाई को प्रयोग करते हैं तो ये गलत है। आप इसे सुबह 1 चम्मच, दोपहर 1 चम्मच और शाम को 1 चम्मच, यदि आपका एज 15 साल से ऊपर और 80 साल के आसपास में है तो इन अवस्था में आप 1-1 चम्मच 3 बार आप ले सकते हैं। विशेष जानकारी के लिए आप अपने नज़दीकी फिजिशियन डॉक्टर से सलाह लेकर के आप इसे प्रयोग कर सकते हैं। यदि बच्चे को उम्र 6 साल से लेकर के 14 साल तक का है तो वो आधी चम्मच 2 बार या 3 बार, ज़्यादा खांसी है तो 3 बार आप इसको प्रयोग कर सकते हैं। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट का, तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। साइड इफ़ेक्ट जैसा आपको जो भी लगे, एक्चुअली ये दवाई जहाँ गिलेंटस की बात करें तो ये एंटी एलर्जिक है। और अगर आपको ऐसा लगता है, महसूस होता है कि हम इसको ज़्यादा मात्रा में प्रयोग कर रहे हैं तो हमारे शरीर को यदि हार्म पहुंचा रहा है, तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो हमारा अच्छा लगे तो आगे भी अपने दोस्तों को सलाह दे सकते हैं, बता सकते हैं। और भी किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारे एक्सपर्ट द्वारा आपको ज़रूर बताया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।